तो उसमें ब्रेन हेमरेज हो गया था कुछ, तो पैरालाइज हो गया था एक साइड से, मतलब पैर से मेरे को दिक्कत हो गई थी ज़्यादा। जी जी सिर्फ पैर पे ही ज़्यादा हुई थी। जी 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 हाँ, वो मेरा हो गया था ठीक 7 से 8 महीने में प्रॉपर। जी जी मैं चलने फिरने लगी, फिर उसके बाद एक डेढ़, अभी 7-8 महीने से फिर ये मेरी L4 L5 नस दबी, हाँ S1 S1 में प्रॉब्लम बताई डॉक्टर ने। ठीक है। उसकी वजह से मेरे को बड़ी दिक्कत हो रही है पैर में, मतलब चलना फिरना बैठना, और मतलब खड़े हो भी में होती तो दिक्कत होती है, उकड़ू भी नहीं बैठ पा रही अब तो मैं बिल्कुल भी। दोनों घुटने और सर्वाइकल वो भी है हाँ जी, और ये कब ये शोल्डर वगैरह में सर्वाइकल भी बना हुआ है। और आप ब्लड प्रेशर की परमानेंट दवा खाती हैं? 1.5 साल से खा रही हूँ। 1.5 साल से। इस वाले पैर की वजह से इसके अंदर भी दर्द हो गई। इसमें भी दर्द आ गया है, तो आपको ब्लड प्रेशर की टेबलेट भी हटवा देंगे आपको, और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ठीक ठीक है है, डॉक्टर फर्स्ट साहब। क्लास हो जाएंगे। इन लोगों बिना करवट से सोए? इस वाली करवट से। ठीक है, इसी करवट से सो जाना। और ये जो दर्द है ना बहुत ज्यादा, ये खिंचाव पूरा ये ठीक ठीक है, ठीक है, ठीक। एंकल तक जा रहा है ये। अच्छा